दोस्तों, आज के वीडियो में हम रेलवे आरपीएफ के एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखेंगे। ये अभी तक जितने एग्ज़ाम हुए हैं उन अभ्यर्थियों से बात करके, साथ ही साथ पिछले 2 बार के जो एग्ज़ाम हुए हैं यानी कि 2013 में और 2015 में, उन सभी के एग्ज़ाम को देखते हुए, उनके कट ऑफ को देखते हुए हम ये कट ऑफ बना रहे हैं। साथ ही साथ कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं इसको भी ध्यान में रखा गया है। तो काफ़ी अच्छे से रिसर्च करने के बाद, 3-4 दिन इस पे मेहनत करने के बाद ये हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाया है। तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि ये बहुत हद तक आपका बहुत ही करीब रहने वाला है जो एक्चुअल कट ऑफ आएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं। सबसे पहले वर्ष 2013 का कट ऑफ क्या था, तो साथ ही साथ उस वहाँ पे कितनी वैकेंसी थी और वहाँ पे क्या रूल चेंज था उसे भी हम देखेंगे। तो वर्ष 2013 में जो टोटल वैकेंसी आई थी वो 11,950 आई थी और उस समय भी 120 क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, लेकिन समय वहाँ पे 120 मिनट दिया जा रहा था। 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स, लेकिन समय 120 मिनट दिया जा रहा था, जो कि इस बार 90 मिनट कर दिया गया है। और उस समय आपको नेगेटिव मार्किंग जो था वो 1/4 था, जो कि इस वर्ष 1/3 है। और साथ ही साथ उस समय जो आपको कट ऑफ देखी जा रही थी वो सेक्शनल कट ऑफ देखा जा रहा था, जैसा कि आजकल बैंक में चलता है ये सेक्शनल। और इस अभी जो है, अभी के हमारे जो एग्ज़ाम हो रहे हैं यहाँ पे टोटल कट ऑफ काउंट होता है। तो वो जो सेक्शनल कट ऑफ रहा था वो इस तरह से रहा था कि मैं रीजनिंग के 35 क्वेश्चन थे 35 मार्क्स के, उसमें 23 लाने थे। मैथ्स के 35 क्वेश्चन थे 35 मार्क्स के, जिसमें 20 लाने थे। जीए के 50 क्वेश्चन थे 50 मार्क्स के, जिसमें 23 लाने थे। और टोटल मार्क्स इससे हो गए 120 क्वेश्चन के 120 मार्क्स के, और टोटल इसमें 66 नंबर जो ला रहा था वो पास कर रहा था। और ये सेक्शन वाइज था, इसमें टोटल कट ऑफ कुछ नहीं था, सेक्शन वाइज कट ऑफ ही काउंट हो रहा था। उसके बाद हम देखते हैं वर्ष 2015। तो वर्ष 2015 में भी सेक्शनल कट ऑफ ही था और यहाँ भी 1/4 नेगेटिव मार्किंग ही चल रही थी, लेकिन यहाँ पे सीट्स ज़्यादा थी। 16,500 सीटें थी, क्वेश्चन 120 ही थे, मार्क्स 120 ही थे और टाइम भी 120 यानी कि 2 घंटे का समय ही दिया जा रहा था। लेकिन हम इसकी जब बात करते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, एक्सपेक्टेड नहीं, फाइनल कट ऑफ 2015 की, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि रीजनिंग के लिए 35 में से 25 मार्क्स था। मैथ के लिए 35 में से 23 मार्क्स था। जीए में 50 में से 27 मार्क्स था, जिससे कि टोटल मार्क्स 75 बन जाता है। आप देख पा रहे हैं कि कट ऑफ बढ़ गया है। पिछली बार कट ऑफ सीट कम थे, लेकिन इस बार सीट ज़्यादा होने के बाद भी मार्क्स जो हैं, टोटल मार्क्स कट ऑफ के वो बढ़ गए हैं। और यहाँ पर भी सेक्शनल कट ऑफ ही काउंट कर रहा था। लेकिन जब हम आते हैं वर्ष 2018 में, तो यहाँ पे ढेर सारे चेंजेस हो गए। यहाँ पे सबसे पहले तो वैकेंसीज काफ़ी घट गई। पिछले दोनों बार से सबसे कम वैकेंसी इस बार रही है, 8,619 पद। और टोटल का मार्क्स और टोटल क्वेश्चन सेम रहे हैं, लेकिन टाइम को कम कर दिया गया है, यानी कि 90 मिनट। और जो नेगेटिव मार्किंग है उसे 1/4 से 1/3 कर दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक और चेंज देखने को मिला है कि यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ को हटा दिया गया है। यहाँ पे जो टोटल कट ऑफ है वही काउंट हो रहा है, टोटल कट ऑफ ही यहाँ पे काउंट हो रहा है, यानी कि आपको सेक्शनल कट ऑफ लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर एक्चुअल में उतना ला पा रहे हैं तो आपका जो रिजल्ट है उसी एक्चुअल कट ऑफ पे बनेगा। साथ ही साथ जो एक बहुत ही ज़रूरी नोट यहाँ पे है कि इस बार जो ये सीट है, आपको 8,619 पद में 50% सीट जो है वो महिलाओं के लिए रिजर्व रखा गया है, यानी कि 50% महिलाएं और 50% पुरुष इस पे फाइट करेंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेक्शनल कट ऑफ इसमें नहीं रखा गया है, इसमें आपको टोटल कट ऑफ ही काउंट होगा। तो ये तो हो गई बातें कि क्या क्या इम्पॉर्टेंट चीज़ थी इसमें जानने लायक। अब हम देखते हैं कि इसमें कट ऑफ क्या हो सकता है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ग्रुप ए में। तो ग्रुप ए में 3 रीजन्स के फॉर्म भरे गए थे, साउथ रीजन, साउथ वेस्टर्न रीजन और साउथ सेंट्रल रीजन। तो यहाँ पे टोटल वैकेंसीज जो थी वो 1,731 थी और यहाँ पे कुल फॉर्म अप्लाई हुए थे
9.2 लाख यानी कि 9,20,000 सीटों पे यहाँ पे अप्लाई किया गया था और वैकेंसी यहाँ पे 1731 ही थी। तो यहाँ पे जो कट ऑफ बन सकता है वो इस तरह से कि मेल जनरल कैटेगरी में 86 से 91 जा सकता है। ये आपको ग्रुप ए में क्वालिफाई करना है, सीबीटी इसके लिए है। और ओबीसी के लिए 78 से 83 के बीच रह सकता है, एससी के लिए 70 से 75 रह सकता है और एसटी के लिए 63 से 68 जा सकता है। वहीं फीमेल की देखें तो फीमेल के लिए जो जनरल कैटेगरी वाले हैं उन्हें 75 से 80, ओबीसी के लिए 63 से 68, एससी के लिए 58 से 63 और एसटी के लिए 51 से 56 बन सकता है। ग्रुप ए में अगर आपने फॉर्म भरा है तो ये आपके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है। इसके बाद हम देखते हैं ग्रुप बी, जिसमें 4 रीजन को अप्लाई ऐड किया गया था, सेंट्रल रीजन, वेस्टर्न रीजन, साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रीजन और वेस्टर्न सेंट्रल रीजन। और यहाँ पे टोटल वैकेंसी जो है वो थी 1152 और यहाँ पे कुल 8,80,000 लोगों ने अप्लाई किया था, 8,80,000 लोगों ने, और सीट्स जो थी यहाँ पे 1152 ही थी। तो यहाँ पे अगर हम कट ऑफ देखते हैं तो मेल्स के लिए सबसे पहले जनरल कैटेगरी में 82 से 87 जा सकता है, ओबीसी के लिए 77 से 72 जा सकता है, एससी के लिए 59 से 64 और एसटी के लिए 49 से 54 बन सकता है। वहीं अगर हम फीमेल की देखें, फीमेल की बात करें तो जनरल में फीमेल के लिए 73 से 78 और ओबीसी में 68 से 72 और एससी में 58 से 63 जा सकता है। और वहीं एसटी में देखें तो 52 से 57 इसमें बनेगा। अगर आपने ग्रुप बी में फॉर्म भरा है तो आपको क्वालिफाई करने के लिए इतना मार्क्स लाना जरूरी बनेगा। उसके बाद हम ग्रुप सी देखते हैं तो ग्रुप सी में यहाँ पे 4 रीजन को ऐड किया गया है, ईस्टर्न रीजन, ईस्टर्न सेंट्रल रीजन, ईस्ट कोस्टल रीजन यानी कि पूर्वी तटीय रीजन और साउथर्न ईस्टर्न रीजन। तो यहाँ पे सीट्स थोड़ी ज़्यादा हैं, कुल 2,678 सीट यहाँ पे रखा गया है और यहाँ पे फॉर्म भी बहुत ज़्यादा गिरे थे, यानी कि 15.5 लाख यानी कि कुल 15,50,000 फॉर्म यहाँ पे गिरे थे। वहीं हम देखें अगर यहाँ पे कट ऑफ क्या रह सकता है तो कट ऑफ यहाँ पे मेल के लिए देखते हैं सबसे पहले। तो मेल के लिए जनरल कैटेगरी में बनेगा 84 से 89 के बीच, ओबीसी के लिए 79 से 84 के बीच, एससी के लिए 61 से 66 और एसटी के लिए 57 से 62 बनेगा। वहीं फीमेल को देखें तो फीमेल के लिए 70 से 75 और ओबीसी के लिए 66 से 71, एससी के लिए 60 से 65 और एसटी के लिए 53 से 58। अगर आप ग्रुप सी में फॉर्म में आपने अप्लाई किया है तो यहाँ पे आपको क्वालिफाई करने के लिए इतना मार्क्स लाना होगा। ये ग्रुप सी में ही पटना जोन भी आता है, पटना, तो इसीलिए ये काफ़ी टफ है। इस बार भी आपने रांची और पटना में देखा होगा जो एएलपी के रिजल्ट आए थे तो वहाँ पे कट ऑफ काफ़ी हाई रहे थे, इसीलिए यहाँ पे हाई जोन है और सीट्स ज़्यादा होने के कारण यहाँ पे बहुत से लोगों ने अप्लाई भी किया है, तो इसीलिए कट ऑफ यहाँ पे ज़्यादा बनेगा। नेक्स्ट है हम देखेंगे ग्रुप डी। ग्रुप डी में भी 4 जोन को रखा गया है, नॉर्थ रीजन, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन और नॉर्थ सेंट्रल रीजन, यानी कि नॉर्थ साइड को पूरी तरह से यहाँ पे लाया गया है। तो यहाँ पे टोटल सीट 2,052 था और यहाँ पे जो फॉर्म गिरे हैं वो 21 लाख के आसपास, 21 लाख के आसपास यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया गया है। तो यहाँ पे अगर हम कट ऑफ देखते हैं तो कट ऑफ भी आपको अच्छा मिलेगा, यानी कि जब हम जनरल कैटेगरी में मेल के लिए बात करते हैं तो 81 से 86 यहाँ पे बन सकता है। ओबीसी के देखें तो ओबीसी के लिए मेल में 74 से 79, एससी के लिए 61 से 66 और एसटी के लिए 57 से 62 बन सकता है। और हम फीमेल देखें तो फीमेल के लिए 71 से 76, ओबीसी के लिए 64 से 69, एससी के लिए 58 से 63 और एसटी के लिए 51 से 56 बनेगा। अगर आपने रेलवे आरपीएफ में ग्रुप डी के लिए फॉर्म अप्लाई किया है तो आपको इतना मार्क्स लाना पड़ेगा।
इसके बाद हम ग्रुप ई देखते हैं। यहाँ पे सिर्फ 340 सीटें थी और यहाँ पे सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को ही इसमें ऐड किया गया था और यहाँ पे भी फॉर्म गिरे थे 75,000। इसमें काफ़ी कम यहाँ पे रेलवे की लाइंस बिछी हुई हैं। ये नॉर्थ ईस्ट रीजन आपको पूरे नॉर्थ में सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, ये सब जो राज्य हैं इसमें आते हैं। तो वहाँ पे रेलवे लाइंस काफ़ी कम है, इसीलिए वैकेंसीज भी काफ़ी कम ही हैं। तो यहाँ पे अगर हम कट ऑफ देखें तो कट ऑफ यहाँ पे जनरल मेल्स के लिए अगर देखें तो जनरल में 80 से 85 बन सकता है, ओबीसी के लिए 73 से 78 बन सकता है, एससी के लिए 62 से 67 बन सकता है और एसटी के लिए 54 से 59 बन सकता है। वहीं अगर हम फीमेल कैटेगरी की बात करें तो फीमेल के लिए 69 से 74, ओबीसी के लिए फीमेल जनरल का मैंने बताया था 69 से 74, ओबीसी के लिए 63 से 68, एससी के लिए 56 से 61 और एसटी के लिए 50 से 55 बन सकता है। अगर आपको ग्रुप ई में आपने अप्लाई किया है और क्वालिफाई करना है तो इतना आपके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है। और उसके बाद हम ग्रुप एफ देखेंगे जिसमें आरपीएसएफ यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन स्पेशल फोर्स को रखा गया है। ये आरपीएफ से थोड़ा अलग है। ये स्पेशल यानी कि जब बहुत ज़्यादा इनका ज़रूरत पड़ता है तो ही इन्हें यूज में लाया जाता है। तो इसमें और काफ़ी डेंजर भी माना जाता है, जो भी डेंजर इलाके होते हैं उसमें इनको डिप्यूट किया जाता है। तो इसमें टोटल 666 सीटें थी और यहाँ पे जो फॉर्म अप्लाई हुए हैं वो 5.1 लाख यानी कि 5,10,000 के आसपास यहाँ पे टोटल फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं। अगर हम इसके कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे कट ऑफ थोड़ा कम बन सकता है। तो अगर हम जनरल कैटेगरी में बात करें मेल्स के लिए पूरी तरह से तो 77 से 82 बनेगा जनरल, ओबीसी के लिए 72 से 77, एससी के लिए 60 से 65 और एसटी के लिए 57 से 62। वहीं अगर हम फीमेल में देखें तो फीमेल में जनरल के लिए 67 से 72, ओबीसी के लिए 61 से 66, एससी के लिए 54 से 59 और एसटी के लिए 48 से 53 के बीच जा सकता है। तो ग्रुप ई में यानी कि अगर आपने आरपीएसएफ में फॉर्म अप्लाई किया है तो आपको इतना मार्क्स लाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों ग्रुप एफ था ये आरपीएसएफ के लिए ग्रुप एफ, तो आपको इतना लाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों ये हमने टोटल जो एफ यानी कि 6 जोन्स थे, 6 ग्रुप में बांटा गया है ए बी सी डी ई एफ। तो इसके सभी के एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकते हैं वो आपको बताया है। उम्मीद है आप इसको देख के अपने आने वाले एग्जाम्स में ठीक से अप्लाई करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अब मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।